देखो दोस्तों, हमारे यहाँ आज बारिश हो रही। कल धूप थी, हम लोग गेहूँ कटवाए थे सब मनाई करके खेत में। और उसके बाद देखो, इतना जल्दी करने के बाद भी नहीं हम लोग का गेहूँ मड़ा पाए। आज सुबह से फिर ऐसे मौसम हो गया, देखो बारिश हो रही और ये बारिश में नाच रही है छम छम करके। जैसे और लोग तो ऐसे मढ़ा भी रहे हैं और ट्रैक्टर से भीग जा रहा है गेहूँ ना, चल नहीं पा रहा है, बंद हो जा रहा है थ्रेसर। और हमारा तो सारा भीग रहा है। बोझ तो बना गया था लेकिन वो भीग रहा है। अब क्या करें, भगवान पता नहीं क्या करने वाले हैं। किसान लोगों को परेशान कर रहे हैं। बिन मौसम के बारिश हो रहा है, थोड़ा सा भी बादल होता है तो तुरंत बारिश होने लगती है। ओ गिर जाएगी। देखिए ये बारिश में कैसे भीग रही है। ए दीदी बुलाओ, पापा के मम्मी को बुलाओ, सबके बुलाओ, चाय पी लें। देख लीजिए दोस्तों, सुबह से ऐसे बारिश हो रहा है। देखो कि इतना ही थोड़ा थोड़ा हो रहा है लेकिन फिर भी ऐसे में कैसे गेहूँ मड़ाई होगी। छम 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 कर रही है, नाच रही है गाना गा के। भगवान को बोलो, भगवान बारिश मत करो, भगवान बारिश मत करो, हमारा गेहूँ माड़ जाने दो, मेरा गेहूँ बांध जाने दो। सारा गेहूँ खेत में भीग रहा है। चलो कैसे चलें, देखो भगवान चल ही नहीं देते हैं, पता नहीं का करत है भगवान। आप यांसी दीदी हरेन, मम्मी हरेन, बुलाओ सबके। चाय ना पीबो का। जब अपने पापा को दिया ना, वहीं स्कूल चला जाएंगे। आओ बोलो तेरे पापा ने यार चले जाबे तैयार कर दे, नहाया तो नहीं हो रहा है तो कल से जाओ। आज बारिश होत बलिया जहीं भीग जाबू। ए स्कूल जाए भी न कहा बे, लेट हो जाए बिट्टी, लेट हो जाए बेटा। तब सुबह सुबेरे उठावत रहे तो उठू ना आई, बोलू कि आज न जा भाई, आज बारिश होता है, रहा इधर लेट होता तारे पापा। तार पापा देखा तैयार हो गए हैं ना, अब तू नहाबू बार कंघी कराबू तब खाबू, तब बहुत लेट हो जाए। अब कल से और जल्दी उठ जावा करा, कल हम तैयार कर देव जल्दी से उठाई के। देखो दोस्तों, ये रो रही है स्कूल जाने के लिए। गंदी बात है, गंदा काम करती है। कल भी नहीं गए, कल भी नहीं गए, कल भी नहीं गए। तो यही भी तो बोली था सुबह उठ जावा करा जल्दी से, तो उठबे ना ना हाबू, ऐसे तैयार कर दे। पापा तारे लेट हुए बेटा, सारे बच्चे सब आ गए होंगे स्कूल में, आज बारिश होता रहा है। बच्चे थोड़े ना मारेंगे, बच्चे नहीं मारेंगे, जो टीचर है वो तो मारेंगे। नहीं वो तुमको खुदे मारेंगे। ये क्या है, दिखाओ इधर, देखो क्या खा रही है। तुम खाती थी ना। हम लोग तो बहुत खाए हैं। तो कभी नहीं खाई। तो दोस्तों देख लीजिए कितना बारिश हो रहा है, हल्का ही हल्का हो रहा है लेकिन इतने में अब क्या किया जाए, भगवान की जो मर्जी है वही होगा ना। तो दोस्तों आप लोग हमारी वीडियो कहाँ कहाँ से देख रहे हैं फुल वॉच कमेंट करके ज़रूर बताना। और हमारे चैनल का नाम है राधा ब्लॉग 36। चलो अंदर चलो, नहीं गीला हो जाएगा कपड़ा। देखो ये बारिश में कैसे भीग रही है, अभी फिसल के गिर जाओगी। तो दोस्तों बाय बाय।